इतवार के रोज़ बेशतर सियाती मकामात पर मतला जुज़वी तौर पर अब्बर आलूद रहने की तवक्को है, जबकि पीर से जुमेरात के दौरान चित्राल, दीर, सवात, कालाम, नारान, कागान, गिलगित, हुंजा, स्कर्दू, मुजफ्फराबाद, वादी नीलम, मरी और गलियात में हल्की से दरमियानी बारिश और बुलंद पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी हो सकती है। ज़ियारत और गिरदनवाह में इतवार से जुमेरात के दौरान मौसम खुश्क और मतला जुज़वी अब्बर आलूद रहेगा।